दुनिया के 5 सबसे अद्भुत पक्षियों के घोंसले। नंबर 1, फ्लेमिंगो। यह अपने घोंसले मिट्टी से बनाता है, जो शंकु आकार का होता है ताकि अंडे सुरक्षित रहें। इसका दृश्य किसी मूर्ति जैसा लगता है। नंबर 2, स्पूनबिल। इस पक्षी की चोंच चमचे जैसी होती है और इसका घोंसला भी उतना ही अनोखा। ये ऊंचे पेड़ों या पानी के किनारों पर टहनियों से प्लेटनुमा घोंसला बनाते हैं। मादा और नर दोनों मिलकर इसे तैयार करते हैं, जैसे कोई आर्किटेक्ट टीम काम कर रही हो। नंबर 3, स्वेलो। स्वेलो पक्षी मिट्टी और लार से ऐसा मजबूत घोंसला बनाती है जो दीवारों और छतों से चिपका होता है। इसकी चिकनी बनावट देखकर कोई भी प्रभावित हो जाए। नंबर 4, मोंटेजुमा ओरोपेंडोला। यह मध्य अमेरिका का पक्षी 2 मीटर लंबा लटकता हुआ घोंसला बनाता है। ऐसा लगता है जैसे पेड़ पर सैकड़ों थैले लटक रहे हों। नंबर 5, हमिंगबर्ड। यह दुनिया का सबसे छोटा घोंसला बनाता है, इतना छोटा कि उसमें एक चम्मच भी फिट हो जाए। मकड़ी के जाले और नरम रुई जैसे पदार्थ से बना इसका घोंसला हवा में झूला जैसा दिखता है।